मोहब्बत की एक ऐसी लाजवाल दास्तान है जिसको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे तमाम महबूब यानी आशिक मशुक जुड़े इस वीडियो को मुकम्मल देखें यह कहानी है सिमली और राजधन की इन दोनों को पहली नजर में मोहब्बत हो गई थी एक दिन का जिक्र है जब सिमली दरिया किनारे बैठी थी दरिया के इस पार रियासत का शहजादा जिसका नाम राजधन था शिकार खेलते खेलते आ निकला इसने देखा कि एक निहायत ही हुसैन और जमील शहजादी दरिया में अपनी टांगें डालकर बैठी है एक लम्हे को तो इसे ऐसा लगा जैसे पानी पर कोई तस्वीर बन गई हो और पानी भी शहजादी की हसन की ताब ना लाकर ठहर गया हो इसने दरिया में पत्थर फेंका ताका शहजादी को अपनी जानब मुतवजे कर सके शायद शहजादी को भी ऐसे ही शहजादे की तलाश थी पहली नजर ही प्यार हो गया रफ्ता रफ्ता हालात यहां तक पहुंचे कि दोनों का इश्क ज़बान ज़द वाम हो गया शहजादे राजधन ने इसके बाप के पास सिमली का रिश्ता मांगने के लिए पैगाम भेजा चूंकि राजधन एक छोटी रियासत का शहजादा था शहजादी के बाप को अपनी सल्तनत और ताकत पर घमन था इस लिए वो सिमली की शादी किसी हम शहजादे से करना चाहता था अपने बाप के इनकार पर शहजादी सिमली बहुत मायूस हुई एक रोज इसने दरिया के किनारे सत्तर फुट बुलंद चटान पर चढ़कर दरिया में छलान लगाकर खुदकशी कर ली आने वाले वक्तों में सिमली एक देवी कहलाई जिसकी पूजा की जाने लगी और दरिया का नाम भी सिमली पड़ गया इस्लामाबाद के बासियों को जहां से पानी मिलता है वो डैम भी इसी लाजवाल दास्तान सिमली ही से मौसम है सिमली शहजादी इलाके पोठोहार की लोक दास्तान का हिस्सा जो बाद में सिमली देवी से मशहूर हुई सिमली शहजादी राजा सारगिन की बेटी थी अदरयुधन की इस हवाले में तारीख में तज़ाद मौजूद है ताहम यह हकीकत है कि वो शहजादी थी और जब उसने खुदकशी की तो उसकी याद में मौजूदा एयूब पार्क में एक मंदिर और सिटोपा बनवाए गए इसी मुनासबत से एयूब पार्क का पुराना नाम टोपी रख है राजा सारगिन किशन अहद के बाद कश्मीर और मुलका इलाकों का हुक्मरान रहा और जिसका अहद दो से दो तक का है राजा सारगिन का पाया तख्त रावलपिंडी के मौजूदा इलाके मोरगा में था शहजादी सिमली अक्सर टैक्सला से अपनी नानी कोरी देवी के पास आया करती थी कोरी देवी के नाम पर ही इस्लामाबाद का एक कदीम गांवकारी आज भी मौजूद है सिमली यहां से दरियाए सवा की सैर को जाया करती थी जिसे इस जमाने में दरियाए शुषमा कहा जाता था सिमली यहाँ पहाड़ियों पर चढ़कर शिकार खेलती सहेलियों के साथ दरिया के पत्थरों पर बैठकर अपने पाँव ठंडे पानी में डालकर गाने गाती